हेलो फ्रेंड्स, कुकिंग विद शैलजा में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे बेसन का सीरा, जो कि सर्दियों में खांसी और जुकाम में बहुत ही अच्छी होम रेमेडी है। फ्रेंड्स, अगर हम इसको लगातार 3 दिन तक रात को सोते वक्त पीते हैं और ऊपर से 1 गिलास दूध ले लेते हैं तो जुकाम और खांसी में हमें काफ़ी राहत मिलती है। तो चलिए शुरू करते हैं बेसन का सीरा। देखिए फ्रेंड्स, बेसन के सीरे के लिए हमने 2 चम्मच देसी घी लिया है, 2 चम्मच ही हमने बेसन लिया है, कुछ बारीक कटे हुए बादाम, काजू और किशमिश ली है और 1/4 चम्मच हमने लिए है ड्राई जिंजर पाउडर, सौंफ पाउडर और 1/4 चम्मच काली मिर्च और 1.5 चम्मच जो है हमने चीनी ली है और हाफ गिलास से थोड़ा सा ज़्यादा हमने पानी लिया है। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हम शरबत बनाएंगे। शरबत बनाने के लिए हमने पानी जो है वो बॉयल होने रख दिया है और उसमें हमने चीनी डाल दी है। जब तक ये बॉयल होता है तब तक हम घी को गर्म कर लेते हैं। तो देखिए फ्राई पैन में हमने घी डाल दिया है। घी हमारा गर्म निकल रहा है। अब हम इसमें बेसन डाल देंगे। और बिल्कुल सिम गैस पे हमने इसको भूनना है। देखिए दोस्तों, बेसन हमारा भून चुका है अच्छे तरीके से। ये इसकी पहचान ये है कि इसमें थोड़े दाने दाने से जो है ऊपर आ जाते हैं और घी जो है ऊपर आ जाता है। ये देखिए बिल्कुल तैयार है। अब हम इसमें जो हमारे काजू और किशमिश जो थे हमने डाले थे वो हम डाल देंगे कटे हुए, और पानी इसमें ऐड कर देंगे। शरबत जो हमने बनाया था और हमारी काली मिर्च और सौंफ पाउडर है वो भी हम इसमें डाल देंगे। तो लीजिए दोस्तों, बेसन का सीरा हमारा तैयार हो चुका है। अब हम इसको एक बाउल में डाल देंगे। तो लीजिए दोस्तों, बेसन का सीरा हमारा खाने के लिए तैयार है। इसको लगातार 4 दिन तक जो है रात को खाइए सोने से पहले, और उसके बाद 1 गिलास फीका दूध ले लीजिए और इससे कफ एंड कोल्ड में बहुत ही बेनिफिशियल होगा। थैंक यू।